रुड़की अर्धरात्रि के बाद 23 अगस्त सुबह तड़के 3-4 घंटे की मूसलाधार बारिश के प्रभाव से ही रुड़की के रामपुर और अंबरतला मच्छी मोहल्ले जैसे पुराने और गहराई में बसे हुए स्थान हमेशा की तरह जलमग्न तो हो ही गए, लेकिन साथ ही रुड़की का सबसे ऊंचा स्थान रामनगर भी इस बार चंद घंटे के बारिश के बाद ही जलमग्न हो गया। इस अभूतपूर्व स्थिति में रामनगर की गलियां, पार्क सहित रामनगर के बराबर में आजाद नगर तथा उप कारागार जिला हरिद्वार रुड़की भी जलमग्न हो गए। बेहद संवेदनशील माने जाने वाले रुड़की कारागार के अंदर भी बारिश का पानी भर गया, जिस कारण रुड़की कारागार की लगभग 60 से 70 फीट की दीवार, जो कि मुख्य द्वार के बराबर नेशनल हाईवे से लगती हुई थी, वह भी गिर गई है। रुड़की कारागार सहित विभिन्न स्थानों में लोगों द्वारा पंपिंग सेट द्वारा पानी को बाहर निकालते हुए देखा गया। शासन प्रशासन के बड़े बड़े दावों की पोल पट्टी खोलने वाली रुड़की की वीडियो।
राम राम जी। दूसरा पानी ये हाल हो रहा। ये पहले इतना पानी भरा हुआ कभी देखा। अंत तक हमारा साथ देने के लिए आपका धन्यवाद व आभार। मिलते हैं दूसरी किसी ऐसी ही वीडियो में, तब तक के लिए अनुमति दें। नमस्कार।